अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू पॉप्स किचन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको पोटैटो ट्रायंगल की रेसिपी बताने लगी हूँ, जिसके लिए मैंने 3 आलू लिए। इतने आलू लेने हैं। 3 आलू लिए हैं और उनको बॉयल किया और छील लिया है। 2 मैंने डब्बा रोटी के स्लाइस लिए हैं। आधा कप पानी लिया है, जिसमें इसको ना भिगो लेना है आपने। ठीक है, अब मैं आपको इसके स्पाइसेस बताती हूँ। हाफ़ टी स्पून नमक लिया है, आप कम या ज़्यादा उसके मुताबिक कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर लिया है। 1 टीस्पून दड़ा मिर्च लिया है। हाफ़ टी स्पून ओरिगानो पाउडर लिया है। 1 टीस्पून गरम मसाले का पाउडर लिया है। 2 टेबलस्पून हरा धनिया लिया है, जिसको मैंने काट लिया है। 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। अब ना आलूओं को ना पहले ग्रेट कर लेते हैं। इसको अच्छे से आपने ना ग्रेट कर लेना। ये देखें, इस तरह। इसको ना अच्छे से कर लेना है आपने। अब ना इसको हम ना प्रेस कर लेते हैं, ताकि ये अच्छी तरीके से ना ये हो जाए, आलू अच्छे तरीके से मैश हो जाए। ये देखिए, इसको इस तरह कर लें अच्छे से। कोई गुठली वगैरह नहीं रहनी चाहिए इसमें ना। ये डब्बा रोटी के जो पीस है ना, पानी में भिगोए थे ना, अब इसको अच्छे से प्रेस कर लें, ताकि सारा पानी इसका निकल जाए। अब डब्बा रोटी को ना मैश किए हुए आलूओं में डाल देते हैं, और अब इसमें डाल लेते हैं स्पाइसेस, और इसको अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। नमक, लाल मिर्चों का पाउडर, दड़ा मिर्च, ओरिगानो, गरम मसाला, कॉर्नफ्लोर, हरा धनिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लें। पोटैटो ट्रायंगल का बैटर हमारा हो गया तैयार। अब हम इसको ना अच्छे से बेल लेते हैं। उसके लिए मैंने ना एक शापर लिया है। ये देखें, इस शापर लिया है। इसके ऊपर ना ऑयल लगा देते हैं थोड़ा सा, यूँ करके। ताकि ये चिपके ना, उतर जाए आसानी से। अब इसके ऊपर हम ना ये बैटर रख देते हैं, यूँ करके ना। इसको ना यूँ आहिस्ता आहिस्ता से प्रेस कर लें। इसको यूँ करके ना हल्के से प्रेस करते जाएं। बैटर को ना थोड़ा सा आगे कर लेते हैं। रोल पिन से मैंने इसको ना प्रेस कर लिया। अब ये देखें, इतना मोटा होना चाहिए। ये देखें, इतना मोटा हो गया। अब हम इसको ना काट लेते हैं। पोटैटो ट्रायंगल की शेप बनाने के लिए ना हमने इसको ना सीधा इस तरह काटना है। ये देखें, इस तरह काट लें, फिर यूं करके काट लें।
इधर से यूं काट लो। अब इसकी ना शेप काट लेते हैं। शेप हमारी हो गई है तैयार। पोटैटो ट्रायंगल की शेप हो गई है तैयार। ये देखें, अब हम ना इसको ना रख लेते हैं। तो ये देखें, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये देखें, इसी तरह आपने सारी शेप तैयार कर लेनी है। ये देखें, शेप हमारी हो गई तैयार। अब हम इसको ना फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा हो गया गरम। अब मैं ना इसको पोटैटो ट्रायंगल को ना डालने लगी, फ्राई करने लगी। ये देखिए, इस तरह आपने डालना है। इस तरह आराम से आपने रखना। साइड चेंज कर लेते हैं। अब इनको ना निकाल लेते हैं। देखिए, हो गई। पोटैटो ट्रायंगल तैयार है। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।